हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो गाइस यार, इस व्लॉग में हम खाना खा रहे हैं और आपको बताएंगे कैसे खाना खाते हैं। तो गाइस यार, ये देखो, ये मेरा खाना पड़ा हुआ है, अब हम इसको खाएंगे। तो गाइस यार, खाते हैं, देखते हैं कैसे खाता हूँ, और अगर मैं गलत खाऊंगा तो आपने मुझे इसके अंदर से मिस्टेक बतानी है। तो गाइस यार, ये मैं रोटी तोड़ रहा हूँ, एक हाथ से। अब मैं इसको इसके अंदर लगा रहा हूँ। अब मैं फ्रंट कैमरा करूँगा। फ्रंट कैमरा, ये मैंने खा। तो गाइस यार, इसके में कोई मिस्टेक है तो मुझे बताएं, और इसके अंदर मिस्टेक नहीं है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वो भी फ्री में। ये नहीं कि मैं कह रहा कि आप बर्ड शॉप में जाएं, उधर से सब्सक्राइब करें। आप सिंपली सब्सक्राइब करें, तब तक ले पाकिस्तान की दवा।